हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलनी चाहिए, लेकिन शर्त है कि ये बुनियाद नहीं हिलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में कहीं भी आग जलनी चाहिए। नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं केसरी न्यूज। मैं उत्सव आपके साथ। आज मैं लगभग बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूं और वीडियो में एक हर्ष लग रहा है, उल्लास लग रहा है कि आज हमारे बड़े भाई मनीष कश्यप जेल से छूट गए। बिहार सरकार, बिहार पुलिस, तेलंगाना पुलिस की झूठी बुनियाद पे लगाया गया जुर्म को माननीय हाई कोर्ट ने आज बेल दे दिया। क्या रासुका लगाना जरूरी था मनीष कश्यप पे? यही हमारा देश है कि बड़े बड़े आतंकवादी पे रासुका तो नहीं लगता है, लेकिन एक सच्चे पत्रकार पर रासुका लगा दिया जाता है। अगर वही पत्रकार सरकार के खिलाफ बोलता है तो उस पर हाफ मर्डर तक करवाया जा जाता है, मर्डर भी करवाया दिया जाता है। लेकिन बिहार या भारत की न्याय व्यवस्था पर को मैं आज बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने एक सच का साथ देके एक माँ के बेटे को छुड़ाया, पूरे बिहार के बेटे को छुड़ाया और पूरे भारत के बेटे को भी समझिए छुड़ाया। मनीष कश्यप एक ब्रांड बन चुका था बिहार में और अभी भी बना रहेगा। मनीष कश्यप ना जाने कितनों गरीबों का साथ दिए और क्या कहें, बिहार सरकार की निकम्मी सरकार एवं निकम्मी पुलिस के कारण लगभग 6 महीना 8 महीना से हमारे मनीष कश्यप भाई जेल में थे। बिहार पुलिस को क्या कह सकते हैं, जो है अच्छा हो रहा है। और अगर बात करते हैं मनीष कश्यप पे, तो मैं चाहूँगा कि मनीष कश्यप फिर उसी पुराने अंदाज में आए। जहाँ भी अगर कोई गलत होता है तुरंत वहाँ कार्रवाई करें और वीडियो के माध्यम से रेलैया करें। रेलैया समझते होंगे आप लोग। आज तक भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाए थे और उठाना भी चाहिए। जितना भी पत्रकार है सबको एकदम खुलेआम, मैं कहता हूँ या पूरी जनता कहती है कि जहाँ भी अगर अत्याचार हो रहा है, गलत हो रहा है, भ्रष्टाचार हो रहा है, वहाँ पे खुलेआम आवाज़ उठाइए। क्योंकि जो भ्रष्टाचार होता है उसमें आपका पैसा रहता है, सरकार का पैसा नहीं रहता है। आप टैक्स देते हैं, उसका पैसा रहता है। आज हम मनीष कश्यप, क्या हर्षोल्लास, मेरे पास शब्द नहीं है, लेकिन फिर भी बोल रहा हूँ कि मनीष कश्यप के आने के बाद बिहार के युवाओं में एक उमंग आ गया है। चाहूँगा कि बिहार सरकार जैसा कर रही है ठीक है, मनीष कश्यप आगे और विकसित करें और एक अलग लेवल पे आके भ्रष्टाचार को ख़त्म करें। मनीष कश्यप एक नाम नहीं, अब एक ब्रांड ऑफ बिहार बन चुका है। मनीष कश्यप आज छूटा है तो देखिए, मनीष कश्यप जो भी आज तक किए हैं किसी के हित में किए हैं, किसी का बुरा नहीं सोचे हैं। बुरा सोचते तो बाहर में आराम से घूमते, वही हित के लिए सोचे तो आज कारावास भी मिला उनको। न्यायपालिका की बधाई है कि शुभकामनाएं हैं, जो कहिए कि आज वो बाहर है। चलिए, जय हिंद। मनीष कश्यप, सन ऑफ बिहार।